गांव के किनारे एक पुराना घर था जहां कोई नहीं जाता था। कहा जाता था वहां एक चुड़ैल रहती है। एक रात पिंटू ने हिम्मत की और अंदर चला गया। कमरे में एक टूटा हुआ आईना रखा था। उसने जैसे ही उसमें झांका, पीछे किसी की परछाई दिखी। उसने मुड़कर देखा, कोई नहीं था। फिर आईने में वही चेहरा मुस्कुराया, मगर वो उसका नहीं था। आईने से एक ठंडी हवा निकली और फुसफुसाहट आई, अब तेरी बारी है। पिंटू चीख उठा। आईना टूट गया, पर उसमें उसका चेहरा अब हमेशा के लिए कैद हो गया।